सो हेलो भाई लोग, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज दूसरा दिन है, सुबह है और हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। अपने रहने की जगह है तो। और मैंने कल का वीडियो लगाया है, आप लोग देख लेना। तो कल का वीडियो में जैसा कि आपने देखा होगा कैसे इस लोडर को हमने कहाँ कहाँ चढ़ा के माटी निकाला काम में। और देखो मैं वीडियो लगा दूंगा, उसमें आप लोग देख लेना। तीनों गाड़ी का, ये हमारा फार्म ट्रैक, ये लोडर फार्म ट्रैक का 45 और ये टाइगर। और भाई ये देखो क्या हो गया इसको, यहाँ पे इतना फटा है टायर, इसी से होगा। इसको खोले नहीं है, बाकी इसको ले जाना पड़ेगा दुकान खोल के, पंचर दुकान पे। देखते हैं, आपको वीडियो बनाऊंगा मैं, देख।
गाइस यार हम लोग टायर को निकाल चुके हैं, ये देखो, और टाइगर में ले जा रहे हैं इसको अब बनवाने के लिए। यहाँ से बनवाने के लिए भाई बहुत दूर है यार, बहुत दूर। हम लोग काम कर रहे हैं तो इधर ही पंचर हो गया, देखो टायर की हालत देखो। हाँ, इतने में पंचर होना लाजमी है भाई, होना ही था। तो गाइस यार हमारा पंचर कंप्लीट हो गया, बन गया है, इन्होंने बनाया। और अभी इसमें हवा डाल रहे हैं, बस घर ले जाके वापस घर जाएंगे यार अपन।